हेलो दोस्तों, हिमांचल ज्ञान भंडार में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज एचपीएसएससी द्वारा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी पोस्ट कोड 939 का जो रिटन एग्जामिनेशन हुई थी उसका रिजल्ट आज जारी कर दिया है। तो रिटन एग्जामिनेशन का रिजल्ट आज जारी किया गया है। टोटल इसमें 295 पोस्टें थी। तो इसमें जो टोटल जो रिटन ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ था उसमें 67,434 कैंडिडेट अपेयर हुए थे और उसमें 50,741 कैंडिडेट एब्सेंट रहे थे। तो 67,434 अपेयर कैंडिडेट में से 2,989 कैंडिडेट इसमें प्रोविजनली शॉर्टलिस्ट हुए हैं सिलेक्शन प्रोसेस के लिए, जो नेक्स्ट सिलेक्शन प्रोसेस होगा उसके लिए, यानी कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसके लिए जो सिलेक्ट हुए हैं उन कैंडिडेट के रोल नंबर यहाँ लिखे हैं। तो आप यहाँ से अपने रोल नंबर को चेक कर सकते हैं जो कैंडिडेट इसमें प्रोविजनली शॉर्टलिस्ट हुए हैं नेक्स्ट जो आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा उसके लिए। तो यहाँ पर रोल नंबर लिखे हैं, मैं नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ तो आप यहाँ अपने रोल नंबर को देख सकते हैं। इस पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके भी डाउनलोड करके अपने रोल नंबर को देख सकते हैं।